कंपटीशन भाई बहुत हाँ? ना नहीं मारवाड़ी है, तो पण मारवाड़ी है। और भाई सबको देवेन की गाड़ी पसंद आ रही है खाली। सबको मेरी गाड़ी पसंद आ रही है ना, सबको मेरी गाड़ी पसंद आया ना अभी जितने बिल गए। भाई सही बताओ अभी कौन सा गाड़ी अच्छा लग रहा है इनमें? इनमें से तो अच्छा ये गाड़ी अच्छा लग रहा है भाई, अपना गाड़ी अच्छा लग रहा है। ये भी रेस कर रहा है भाई, लड़का चार्ज हो गया भाई। हेलो गाइस, तो कैसे हो सब? आई होप यू ऑल आर फाइन। सो आफ्टर लॉन्ग टाइम फोटो ब्लॉगिंग सेटअप पे आए हो गाइस। ये टाइम ही नहीं मिल रहा था, और आज एक फ्रेंड बोला कि छोटा सा गेड़ी मार के, बारिश नहीं है, गेड़ी मारना बोले तो घूम के आने का। और अपना आरसीबी का भी थोड़ा काम था, तो उसके लिए फिर गया, मतलब आरसी का शॉपअप गया, फिर उसका कूलेंट मिक्स हो रहा था इंजन में, तो वो भी ठीक करवाया। वही जब चालू था इसके लिए बिजी था थोड़ा, और गाड़ी थोड़ा लेट बना। क्या पटाखे फुट रहे हैं। मज़ा तो आ रहा है यार, बहुत दिनों बाद चला रहा हूँ। चलो मिलता हूँ आगे फ्रेंड लोग के पास। यहाँ पे रोड बहुत ख़राब है, भिवंडी की हालत इतने ख़राब है ना। ये देखो इतने बड़े बड़े खड्डे हैं, खड्डे खड्डे, खाली इधर खड्डे ही है। इसके जो पटाखे फूट रहे ना पाट पाट, क्या लगती है यार गाड़ी। पावर देख रहे हो, रिस्पॉन्स देख रहे हो। इतने दिन स्कूटी चला रहा था, अरे क्या मिट्टी उड़ रहा है वहाँ की। और इंस्टा 360 क्या हिल रहा है इधर उधर। बारिश नहीं हुआ 4 दिन हो गया, तो क्या रोड एकदम सूखा पड़ा है, मज़ा आ रहा है भगाने में। सही भाग रही है यार। एक्चुअली टायर स्लिप हो रहा था पीछे का, गर्म नहीं हुआ अभी तक। जो ग्लव्स पहना ना, ग्लव्स में कभी व्हीली मारता नहीं होगा, क्योंकि अब मज़ा नहीं आ रहा है, जम नहीं रहा है। थोड़ा हाइपर राइडिंग कर रहा हूँ, बहुत दिनों बाद हाथ में आया ना गाड़ी, तो चलाया नहीं रहा था, खड़ा था गाड़ी घर पे, टाइम ही नहीं मिला उसके लिए। वेट कर रहे हैं, उधर आ गया नीलकंठ पे, और 2-3 लोग साथ में हैं, एक निंजा है, आरन भाई है। बहुत दिनों बाद मिल रहे हम लोग। एक्चुअली सब काम में बिजी था, सबका अभी थोड़ा ऊपर नीचे चल रहा था। वो एक मिम नहीं है क्या शेर, अभी जब, अरे यार वो मीम ही भूल गया यार मैं, क्या मीम था। शेर और उसके जिगरी अभी कर्जे में हैं, जल्दी चर्चे में आएंगे। तो वही हाल है हमारा कि हम अभी थोड़े है जरा शादी भी था, तो आपको तो पता है शादी में खर्चा होता ही है, तो इसके लिए अभी पापा बोलते थोड़ा संभल के चलो, खर्चा कम करो, वही बात है और कुछ नहीं है। जल्दी आएंगे चर्चे में। ओ
शिट यार रिएक्शन आया है। सही उठा गया गाइस, उठा बट इतना नहीं होता। लगता है संडे राइड पे जाना पड़ेगा, बहुत दिन हो गए यार, एक बार संडे राइड तो जाना ही चाहिए। यहाँ से भी हम लोग ऊपर राउंड मार के फिर नीलकंठ पे जाएंगे। रिएक्शन में रिएक्शन भाई लोग।
नवा नया मंगल। चाचा जी बहुत स्मूथ साउंड है इसका 300 का। ना भाई अपने को इंग्लिश सीख रहा हूँ, मतलब सीख रहा हूँ भाई, ट्राई कर रहा हूँ। फुल ये भी रेस कर रहा है। भाई लड़का चार्ज हो गया भाई। अपन इधर खड़ा करे वीडियो लेना। हाँ के लिए वीडियो बना रहे हैं। पब्लिक जो रिएक्ट कर रही है ना भाई, अरे पीछे मतलब थोड़ा आगे लेना ये गाड़ी, मेरा वाला गाड़ी आगे लो ना। बहुत हार्ड है ना। हाँ साइराज, क्या साइराज रिएक्शन बहुत हार्ड है ना आज। फुल रिएक्शन भाई बहुत हार्ड है। हाँ ना नहीं मारवाड़ी है तो, पण मारवाड़ी है। और भाई सबको देवेन की गाड़ी पसंद आ रही है गाड़ी। सबको मेरी गाड़ी पसंद आ रही है ना, सबको मेरी गाड़ी पसंद आया ना अभी जितने बिल गए। नहीं चलना है ना। अरे क्या स्क्रिप्टेड है भाई। हाँ भाई बताएंगे अभी कौन सा गाड़ी अच्छा लग रहा है? ये वाला भाई। ये वाला भाई नहीं ना भाई, ये पहले ये अच्छा लग रहा था ना, ये अच्छा लग रहा था ना। हाँ भाई ये गाड़ी अच्छा लग रहा था ये। अरे तो मैंने भी खर्चा किया है भाई उसमें, कुर्ला वाला नहीं भाई। भाई क्या फोड़ रहा है पटाखे। ओ भाई क्या फोड़ रहा है, फुल भारी फायर बैक आ रहा है, बैक फायर आ रहा है भाई, फुल पावर।
जाऊँ क्या? आज का वीडियो कैसा लगा गाइस कमेंट करके ज़रूर बताओ। आई होप कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो फिलहाल अभी मैं घर पे जा रहा हूँ, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी और अच्छे कंटेंट के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, सेफ राइड।